एक ऐसा पक्षी जो इतनी ऊंचाई से जमीन पर देख सकता है कि शिकार उसके सामने कहीं भी नहीं छुप सकता। अच्छा। और स्पीड इतनी कि भाई साहब बचने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उसका नाम है ईगल। बात तो सही है भाई साहब हल्के में मत लेना इसको। मगर क्यों? ईगल दुनिया का सबसे तेज और मजबूत शिकारी है। इसकी नजर इतनी तेज है कि 3 किलोमीटर के भी परे देख सकता है। डाइव करते समय इसकी स्पीड 240 से 320 किलोमीटर पर आवर तक पहुंच जाती है। और इसके पंख लगभग 2 से 2.5 मीटर तक लंबे होते हैं। और खाने में तो भाई साहब जो फंस जाए सब चट है बबुआ। और ये जंगल में 20 से 30 साल तक जिंदा रह सकते हैं। और अब मेरी भी नजर तेज होती जा रही है। देख देख देख, सब्सक्राइब तो नहीं किया ना? मम्मी मेरी बंदूक।